हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर दोस्तों आपका मोबाइल में यूट्यूब चला रहे हो एंड म्यूजिक कोई भी आप ओपन कर रहे हो तो आपका मोबाइल से एक प्रॉब्लम आ जा रहा है। आपका साउंड जो होता है साउंड नहीं आता है, तो इसको कैसे फिक्स करना है और आपको मैं 100% वर्किंग ट्रिक बताने वाला हूँ। जिस ट्रिक को अप्लाई कर देते हो तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और आपको तीनों स्टेप पहले बताने वाला हूँ, ट्राई कर लेना, हो जाएगा तो आपका 100% हो जाएगा। क्योंकि मेरा एक भाई का इस तरह प्रॉब्लम आया था एंड इस प्रॉब्लम मैंने फिक्स कर दिया था, तो इस ट्रिक को डेफिनेटली ट्राई कर सकती हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो कभी कभार क्या होता है कि हमारा मोबाइल जो होता है चलाने के बाद लो एंड फोन में ज्यादातर प्रॉब्लम आ जाता है, कभी कभार हाई एंड डिवाइस में आ जाता है। तो सबसे पहले दो रीजन से आता है। पहला रीजन होता है स्पीकर खराब हो जाना और उसका वायर टूट जाना। टूटने के बाद क्या होता है कि स्पीकर में जो सप्लाई नहीं जाता है साउंड का, और इस वजह से भी साउंड नहीं आता है। और इसको करने के लिए आपको सबसे पहले तो हम इसको कर नहीं सकते हैं, हम जो भी ठीक करते हैं उसके पास लेकर जाएंगे तो हो जाएगा। लेकिन दोस्तों पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका प्रॉब्लम क्या हुआ। कभी कभार मोबाइल का ग्लिच वजह से भी इस तरह प्रॉब्लम आ जाता है, तो आपको ट्राई कर लेना इस ट्रिक को। और उसके बाद नहीं होता है तो आपको जो मोबाइल ठीक करता है उसके पास आपको लेकर जाना। तो सबसे पहले पहला नंबर ट्रिक आपको क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले आपका साउंड जो होता है ऊपर में, तो आपको चेक कर लेना। आपका रिंग जो होता है इसको से लॉन्ग प्रेस करके आपका जो भी मीडिया होता है इसको आपको फुल कर देना। फुल कर देने के बाद ट्राई करना, हो जाता है तो ठीक है, फिर भी नहीं होता है। और कभी कभार क्या होता है कि कुछ अपडेट आया होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करते हो तो इस वजह से भी प्रॉब्लम आ जाता है। तो सॉफ्टवेयर अपडेट चेक कर लेना, हो जाएगा तो ठीक है। लेकिन फिर भी फिक्स नहीं होता है तो लास्ट एंड मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रिक बताता हूँ, जो कि करने के बाद 100% फिक्स हो जाएगा और आपका मोबाइल से कभी भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो क्या ट्रिक रहने वाला है, इस ट्रिक को अप्लाई कर देने के बाद फिक्स हो जाता है तो आपका मोबाइल ग्लिच वजह से प्रॉब्लम हुआ था एंड कोई भी इशू नहीं है। क्या करना पड़ेगा, पावर बटन ऊपर से लॉन्ग प्रेस करना, करने के बाद आपका मोबाइल से देखने के लिए मिल जाएगा रिस्टार्ट पावर ऑफ। तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको रिस्टार्ट कर देना और आपका मोबाइल से कुछ मोबाइल से रिपोर्ट भी देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों आपको रिस्टार्ट पर से क्लिक कर देना। जैसे आप रिस्टार्ट कर दोगे तो आपका मोबाइल पावर ऑफ हो जाएगा, फिर से पावर ऑन होगा और इस बार जो पावर ऑन होगा तो आपका मोबाइल में ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। ये मैं ट्राई कर चुका हूँ, मेरा एक दोस्त का प्रॉब्लम आया था तो इस ट्रिक को अप्लाई करने के बाद फिक्स हो गया था। लेकिन इस ट्रिक को अप्लाई करने के बाद भी फिक्स नहीं होता है और इस तरह प्रॉब्लम फिर से आ जाता है और सॉल्व नहीं होता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा कि जो भी रिपेयर करते हैं मोबाइल उसके पास लेकर जाना और ये ठीक कर देंगे, ठीक है। और कभी कभार क्या होता है कि स्पीकर भी खराब हो जाता है, तो हम नहीं बता सकते हैं कि स्पीकर खराब हुआ है कि नहीं, तो ले सकते हो। तो ये था लास्ट नंबर ट्रिक जो मैं बता चुका। इस ट्रिक को मैंने ट्राई किया था तो वार करता है, ये ट्रिक वार करता है तो आपका मोबाइल फिक्स हो जाएगा। लेकिन ट्राई नहीं करता, इस तरह प्रॉब्लम बार बार देखने के लिए मिलता है तो आपको रिपेयर जो करता है उसके पास लेकर जाना, ये प्रॉब्लम फिक्स कर देंगे। और आपका कोई भी खराब होगा तो न्यू लोग आके आपको दे देंगे। तो इस वीडियो आपका चला तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं यहाँ पर और मिलते हैं और आगे वीडियो के साथ। तब तक बाय एंड जय हिंद, वंदे मातरम।